दोस्तों इधर बैठा आदमी जो मोबाइल पे लगा होता है तभी पीछे से इसकी पत्नी आती है और टेबल पे रखे रुपए को चोरी करना चाहती है। तभी इसकी पत्नी जमीन पे लेटकर टेबल के रुपए उठाने लगती है और इस आदमी को तिनक भी भनक नहीं पड़ती। दोस्तों एंड में इस आदमी के साथ ऐसा होने वाला जिसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। पर इसे जानने से पहले आप लोग तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूँ, मुझे मुठिया पहनने जाना है। बाय। दोस्तों देख सकते हैं जैसे इसकी पत्नी रुपए लेके भागती है वैसे ही आदमी देख लेता है। दोस्तों इस आदमी के लिए एक लाइक तो बनता है।